Hi all, very warm welcome to my channel My Mixed Magic. Today's video is a weekend vlog. Today we decided to spend some time out with our family, an outing after almost 4 months. So we are heading towards our favorite place, that is Askan Park. It is also called as Muntaza Mayadin Askan. The white tall building to my right is Masjid Askan or Askan Mosque, and surrounding area has different playgrounds for kids, has a park, field for sports activities and a big parking area. So come on, come with me and explore this beautiful place. And there you can see a sitting area is there for families. At different intervals there are sitting areas there. And now to my left you can see this beautiful masjid, and this is the area. Just have a look, it's very beautiful, lush green, and you won't believe we have 48-49 degrees temperature these days, and still the grass is very green, very beautiful, and this area is extremely beautiful. You can see here date palm trees are there, and you can see the dates here. These are raw dates, unripened, and for the first time I'm seeing them. Actually the height of the tree is not very tall and it's short, and I can even touch these beautiful and juicy dates here. So actually this Friday we decided to have a lunch from outside, so we ordered Albak and we got a lunch delivered at our doorstep, and we took the parcel with us and we had headed towards this place, and we will enjoy our lunch here. तो यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ कि हमने यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त सा टेस्टी और वर्ल्ड फेमस Albak इन्जॉय किया. You might have heard about Albak quite often. It is a major fast food restaurant chain in Saudi Arabia. It is one of the major consumers of chicken in Saudi Arabia. So they have recently opened a branch here in Dammam. हम लोगों ने last week वहाँ पर visit भी किया था, but unfortunately it was closed that time. अब ये recently फिर से open हुआ है, और अब हमारे पास देखिए ये आ गया है Albak, और इसमें यहाँ पर chicken fillets हैं और यहाँ पर fish fillets भी हैं. Honestly speaking, the best roasted Albak का ही best roast होता है. वैसे तो KFC का भी अच्छा होता है और Hungry Bunny भी अच्छा roast offer करते हैं, लेकिन Albak जैसी बात किसी में नहीं आती. Unfortunately यहाँ पर अभी ये लोगों ने सिर्फ fillets ही देने start किए हैं. Full chicken यहाँ पर they are not offering full chicken here like जद्दा और मदीना वगैरह में मिलता है, मक्का में. यहाँ पर सिर्फ nuggets वगैरह ही मिल रहे हैं. So let me tell you about brief history of Albak. It was registered as trademark in Saudi Arabia in 1986 it seems, and in 1990 they started first Albak in Makkah. इसके बाद तो इसकी branches बढ़ती ही गई, और अब ये 2019 में हमारे पास दम्माम में भी start हुआ है at दम्माम, और one branch is at King Fahad Airport. So let me take you to this date trees. अभी खाना हो चुका है तो हम लोग थोड़ा ये डेट ट्रीज़ के पास जाते हैं. These are different varieties of dates. सब जिसने भी यहाँ पर दरख्त नज़र आ रहे हैं सब पर अलग अलग टाइप की, अलग वैरायटी की खजूरें हैं, मतलब अलग अलग डिफरेंट वैरायटी की उन्होंने प्लांट की हुई है यहाँ पर ट्रीज़. So the tree of date is between 15 to 25 meter, and it has long leaves that look like feathers, and it is called as pinnate. और उनको sharp spines होते हैं. और date trees का तो आपको पता ही है, it's oval और cylindrical in shape, और 3 से 7 centimeter long होता है, and it ranges from bright red to yellow in color. This plant is dioecious, मतलब कि इनके मेल और फीमेल दोनों भी प्लांट्स अलग अलग होते हैं, और ये ट्री लगाया जा सकता है कटिंग से भी और सीड से भी, बट अगर आप उसको सीड से लगाते हैं तो इट विल टेक मोर टाइम टू ग्रो, एंड प्लांट ग्रोन फ्रॉम कटिंग्स विल टेक 2 to 3 ईयर्स अर्लियर देन फ्रॉम द सीडलिंग. उसके बाद यहाँ पर जो मेल फ्लावर्स होते हैं या मैनुअली इनको पॉलिनेशन किया जाता है यूजुअली,
तो प्रीफरेबली पॉलिनेशन इनका मैन्युअली ही किया जाता है और मेल प्लांट्स बहुत कम होते हैं, और जब ये सीज़न होता है यहाँ पर तो इनके जो मेल प्लांट्स होते हैं उनके मेल फ्लावर्स आर यूजुअली अवेलेबल एट लोकल मार्केट्स फॉर पॉलिनेशन ड्यूरिंग पॉलिनेशन टाइम। तो यहाँ पर जो डिफरेंट वैरायटीज़ ऑफ डेट्स आर अवेलेबल, मोस्ट पॉपुलर वंस आर खलास फ्रॉम अलहासा, खुमैजी, बुकरिया, गार एंड साइशी, और रुजैज़ जो है हमारे एरिया के ईस्टर्न प्रोविंस के हैं, एंड सुकरी एंड खुदैरिया फ्रॉम कासिम, एंड मदीना के अजवा, सफ़ावी और शलाकी वगैरह मशहूर हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डेट्स का ये सीज़न स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर बहुत गर्मी है, अराउंड 45-48 टेम्परेचर जा रहा है, और ये खजूरें पकेंगी इसी गर्मी में, और इंशाल्लाह अगस्त मिड अगस्त तक इनकी हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है। देखिए मेरे बेटे ने यहाँ पर कुछ नीचे गिरी हुई खजूरें जमा की हैं, इनके साइज़ और शेप्स देखिए आप डिफ़र कर रहे हैं, इसका मतलब है कि अलग अलग वैरायटी के यहाँ पर खजूर के प्लांटेशन उन्होंने की हुई है। अलहासा इन ईस्टर्न प्रोविंस ईस्टर्न सऊदी इज़ द लार्जेस्ट डेट पाम ओएसिस इन द वर्ल्ड। इट हैज़ 3 मिलियन ट्रीज़ और वो 30,000 एकड़ पर 3 मिलियन ट्रीज़ लगे हुए हैं, और ये जो डेट पाम होता है इसे नखल कहते हैं और इसको फ्रूट को तमर कहते हैं यहाँ के लोग। तो यहाँ पर मैं वॉक के लिए निकली थी, थोड़ा लंच के बाद मैंने सोचा वॉक कर लूँ, तो मुझे यहाँ पर अचानक चलते चलते इकबाल की एक बहुत ही खूबसूरत सी नज़म याद आई, शायद आपने सुनी भी होगी, इसके कुछ मिसरे मैं आपको सुनाती हूँ। दुनिया की महफिलों से उकता गया हूँ या रब, क्या लुत्फ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो। ये एक बहुत ही खूबसूरत सी नज़म है इकबाल की, कभी वक्त हुआ तो मैं आपको ज़रूर सुनाऊँगी। चलिए अब हम वापस चलते हैं अपने घर की तरफ, हम निकले तो थे वापस जाने के लिए। यहाँ पर देखिए बाहर से नज़र आ रहा है और इस पार्क को मुंतज़ा मयादीन कहते हैं। मयादीन का मतलब है कि फील्ड्स हैं यहाँ पर, और यहाँ पर मैदान हैं बच्चों के खेलने के लिए, पार्क्स वगैरह हैं। ये देखिए आपको इसका यहाँ से एंट्रेंस है जहाँ से हम लोग गए थे, और ये उसका बोर्ड नज़र आ रहा है। तो जाते जाते मेरा इरादा हुआ कि थोड़ा सा शहर में हम और घूमते हैं और कुछ व्लॉगिंग वगैरह करते हैं, आपको मैं कुछ एरियाज़ और दिखाती हूँ हमारे सिटी के जो रह गए थे। ये सामने देखिए ये अलजज़ीरा क्लिनिक है जो नया वाला बना है, यहाँ पर एक पुराना क्लिनिक हुआ करता था इसके अपोजिट साइड में अक्रॉस द रोड, अब उन्होंने नई ये बिल्डिंग बनाई है, ये क्लिनिक है हमारे यहाँ का। और ये रेड टैग है, ये कभी पुराने ज़मानों में समा हुआ करता था, काफ़ी पॉपुलर था ये और समा नाम से जाना जाता था। और ये जो आपको लेडीज़ सेंटर्स नज़र आ रहे हैं, यहाँ असल ये यहाँ के ब्यूटी पार्लर्स होते हैं जिन्हें लेडीज़ सेंटर्स कहा जाता है। और हमारा इरादा हुआ है कि हम नर्सरी विज़िट करते हैं, क्योंकि मुझे मनी प्लांट लेना था। मेरे मनी प्लांट जो लास्ट ईयर मैंने लिए थे दे ऑल डाइड, क्योंकि मैंने उन्हें पानी में ग्रो किया था और पता नहीं दे कुड नॉट सर्वाइव। और हमारा नर्सरी की तरफ ये देखें, यहाँ पर वॉग नज़र आ रहा है, ये एक काफ़ी पॉपुलर लेडीज़ जिम है। अब हम पहुँच गए हैं उस नर्सरी एरिया में, यहाँ पर ओपन फ्रूट मार्केट है और इसी के अपोजिट में ये यहाँ पर ओपन एरिया में कुछ लोग बैठते हैं और प्लांट्स अपने यहाँ पर सेल करते हैं, ओपन नर्सरी है। और उसके अलावा दो बड़ी नर्सरीज़ हैं, ये देखिए यहाँ होम गार्डन नर्सरी पर हम लोग पहुँच गए हैं। And let me take you to a tour of these plants. These are all outdoor plants and they are surviving and thriving in this temperature. Can you imagine? It's 48 plus temperature today and alhamdulillah they are doing well. Lush green plants here and khobar, and let me take you inside too. So now we are inside the nursery
दीज आर ऑल इंडोर प्लांट्स, देखिए कितने खूबसूरत प्लांट्स हैं। ये ऊपर सब मनी प्लांट की बेलें वगैरह लगी हुई हैं, पोथोस जिन्हें कहते हैं, और रबर प्लांट है, फाइकस है, डिफरेंट वैरायटीज़ हैं फाइकस की, रबर प्लांट्स की, स्पाइडर प्लांट्स हैं, स्नेक प्लांट्स हैं, बहुत सारी इंडोर प्लांट्स यहाँ पर रखी हुई हैं। नाउ लेट्स गो टू द अनदर वन जो इसी के साथ में है, अटैच हैं। आई एम टेकिंग यू इनसाइड। दीज प्लांट्स आर आउटसाइड एंड यू कैन सी वेरी ब्यूटिफुल प्लांट्स। वी गॉट दिस मनी प्लांट फ्रॉम हियर, वी बॉट दिस पोथोस हियर। दीज आर द इंडोर प्लांट्स। So you can see a huge variety of indoor plants here. I saw lemon grass too inside. There are aloe veras. These are snake plants. And here outside I saw the beautiful hibiscus, and the flower is bloomed here, very beautiful. And look at this purple flower. I don't know the name of the plant. These two nurseries, home garden nursery and the green plant or something like that, the other one. So these are the nurseries we visited here, and these are the open nursery. Here they are selling the plants in open. In this hot and humid temperature, they are sitting outside and selling the plants. Let's go inside and see the varieties. Here I saw neem too, and cactus are there. Cactus, very huge cactus we saw. This one is neem. And different varieties, different colors of hibiscus and other plants are there. We even saw moringa here. This moringa is very popular drumstick plant, and look at this huge cactus. तो जिस जब आप इस जगह पहुंच जाते हैं तो आपका मन ही नहीं करता कि वहां से निकलें, और आप ईच एंड एवरी प्लांट और उनके लीव्स और उनके कलर्स से एंड उनकी ओडोर से, उनकी जो फ्रेग्रेंस है, इतना इंस्पायर हो जाते हैं कि आपका मन ही नहीं करता। वी स्पेंड अ लॉट ऑफ टाइम देयर, वहां पर मैं काफ़ी देर घूमती रही। और अब चलिए मैं आपको वापस चलती हूँ लेकर अपने घर को। ये यहाँ पर देखिए मोरजान सऊदिया नज़र आ रहा है। और ये इस एरिया की ईदगाह है। यहाँ पर ईदगाह इसी तरह की होती हैं, ऊपर ग्राउंड होता है एक पूरा, और जिसे बाउंड्री वॉल से पैक कर दिया जाता है। और यहाँ पर जो आपको खजूर के दरख्त नज़र आ रहे हैं, इनके खजूर का तकरीबन पक चुके हैं। देखिए ये काफ़ी ब्राउन है एंड दे आर रेडी टू बी हार्वेस्टेड। और वापस निकल चुके हैं हम लोग जाने के लिए, और इस एरिया से निकल रहे हैं। और यहाँ पर देखिए ये पार्कर्स है, और ये पुराना वाला सॉल्ट है जो यहाँ पर पहले स्टार्ट हुआ था। यहाँ पर देखिए ये नज़र आ रहा है हमको सॉल्ट, इसकी दूसरी ब्रांच मैंने आपको अपने कॉर्निश वाले व्लॉग में बताई थी। यहाँ पर बर्गर किंग है, और ये देखिए यहाँ पर ये फार्मेसी है, काफ़ी फेमस फार्मेसी है यहाँ की, दावा फार्मेसी और नहदी फार्मेसी काफ़ी पॉपुलर हैं। और ये बैंक है। बस लॉकडाउन के बाद हम लोग निकले थे, तब बच्चों को लेकर एक बार बाहर गए थे, उसका भी व्लॉग मैंने बताया था आपको। और अब दूसरी बार हम निकले हैं, और एक्चुअली हम लोगों ने बाहर ईट आउट भी किया, बाहर बैठे हम लोग, और बच्चे काफ़ी देर तक वहाँ पर फुटबॉल भी खेलते रहे।
यहाँ पर देखिए लेफ्ट में मैकडोनल्ड्स नज़र आ रहा है और ये चैम क्लिनिक्स है जो काफ़ी पॉपुलर हैं। ये पेप्सी कोला रोड है आई थिंक। और ये राइट साइड में हमको नज़र आ रहा है साद स्पेशलिटी हॉस्पिटल। ये बहुत बड़ा, सबसे बड़ा हॉस्पिटल था इस प्रोविंस का, जो पता नहीं कुछ रीज़न से अब बंद हो चुका है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, आपसे इजाज़त चाहूँगी। अगर आपको व्लॉग पसंद आए तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।